ये ले तेरा कचरा। अबे ये सब कॉन्सेप्ट लाते कहाँ से हो बे, समझ नहीं आता भाई। कोई तो चूरन खाते होगे इसलिए लोगों को भी चूरन देते हुए ये सब वीडियो दिखा के, क्योंकि जनता फूल नहीं इमोशनल ब्यूटीफुल है भाई, इसलिए ये फायदा उठाते हैं। मेरी गाड़ी को डस्टबिन समझा तू, ये ले तेरा कचरा। एक ही समझ नहीं आया, उतने से कचरे में साइकिल वाला गिर कैसे गया भाई। भाई मैं इमोशनल तो नहीं हुआ पर इसको देख के बहुत ज्यादा हंसी आ रहा है। नहीं नहीं नहीं, ये तो तुमने गलत किया भाई, कचरा वाला हेल्पिंग नेचर का था यार।